जब पानी यहाँ पर भरने लगे, नीचे जाए, तो आप समझ जाना वो डीफ्रीज हो रहा है। जो इसके साथ में जा रहा है वही पानी नीचे आ रहा है, तो इसलिए हमको ये क्लीन करना पड़ेगा। इसमें जब पानी फुल हो जाता है तो यही पानी नीचे फैलता है और वही फ्रिज में फैलता है। तो इसको अभी हम क्लीन करेंगे। उसके लिए हमने एक ये वायर ले लिया है। वायर से हम इसके अंदर के छेद को पूरा अच्छे से साफ करेंगे। अभी मैंने ट्रे हटा ली है और मैंने एक ये, इसको हम क्लीन करेंगे अच्छे से, और उसके बाद हमारी फ्रिज की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कोई पानी नीचे नहीं गिरेगा।